ये जो प्रॉब्लम हो रहा है ना, आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। वाइजर पूरा खुल चुका है। ये गाड़ी बहुत प्रॉब्लम दे रहा है यार, क्या करूँ इसका। बहुत प्रॉब्लम दे रहा है अभी। तो प्रॉब्लम ये है कि ये जो पूरा वाइजर है, पूरा यहाँ से लेके पूरा वाइजर बहुत वाइब्रेशन कर रहा है। मतलब यहाँ पे वाइब्रेशन हो रहा है, यहाँ पे। मतलब ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि इसको फिक्स कैसे करूँ। टाइम हो रहा है अभी दोपहर का 12। तो हेलो गाइस, कैसे हो सब? आई होप सब अच्छे होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मैक बाइकर। प्रॉब्लम है तो फिक्स कराना ज़रूरी है। आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। फ्यूल भी लो है अभी। मतलब 2 मतलब पूरा लाइन में है ना, मस्त वाला चीज़। तो यहाँ से और ये दो साइड से बहुत वाइब्रेशन हो रहा है। मतलब इसको फिक्स कराना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ऐसा लग रहा है जैसे एक प्लेन टेक ऑफ कर रहा है जब भी मैं स्पीड से चलाऊँ। तो ये जो प्रॉब्लम हो रहा है ना, इसको मैं आज फिक्स करने वाला हूँ। मतलब मेरा पिछले ब्लॉग नहीं देखे होंगे तो देख लो। मैं एक सर्विस सेंटर गया था सर्विसिंग करने के लिए, श्रीमा बजाज। तो उधर ही अभी मैं जा रहा हूँ। मेरा वाइब्रेशन को फिक्स करूँगा, ठीक है। और ये की का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, उसको भी फिक्स करूँगा। सो आज का ब्लॉग में मैं आपको बोलूँगा कि पल्सर 220F में वाइजर का जो वाइब्रेशन होता है उसको फिक्स कैसे किया जाए। सो लेट्स गो गाइस। तो ये गाड़ी मैंने लिया था 2019 जनवरी के करीब। मतलब जनवरी मंथ में लिया था शायद, आई थिंक। तो ये गाड़ी करीब 2 साल हो चुके हैं मुझे, और 20,000 किलोमीटर से ऊपर चल चुका है। अच्छा एक्सपीरियंस है गाड़ी का। मतलब स्पीड में, माइलेज में, सब में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है इसका, इसलिए मैं इसको ख़रीदा हूँ। और ये मेरा बचपन से ड्रीम बाइक था। जब मैं स्कूल जाता था 2008-9 में, तब मैं ये गाड़ी ख़रीदने का सपना देखता था। मतलब ड्रीम व्हीकल था ये मेरा। मैं अभी जा रहा हूँ श्रीमा बजाज चितो भाई के पास। उनके पास जाऊँगा, उनसे बात कर लिया फ़ोन में। उनके पास जाऊँगा, फिर ये जो वाइब्रेशन प्रॉब्लम है इसको फिक्स करूँगा। और की थोड़ा प्रॉब्लम दिखा रहा है, जाम हो रहा है, उसको भी मैं फिक्स करूँगा आज जैसे भी करके। ये मशीन बहुत मस्त गाड़ी है भाई, बट इसका अगर मेंटेन ठीक से नहीं करोगे तो माइलेज 30 के नीचे आ जाएगा, वाइब्रेशन रहेगा, बहुत कुछ दिक्कत देगा ये गाड़ी। अगर मेंटेन में रखोगे तो गाड़ी पूरा मस्त चलेगा, पूरा साल कुछ दिक्कत नहीं है। और लेस मेंटेनेंस व्हीकल है। आई नीड सम कैश। मतलब अभी पैसा, इधर सामने एक SBI ATM है, वहाँ पे जाऊँगा, पैसा निकालूँगा, गाड़ी में थोड़ा फ्यूल अप भी करूँगा और थोड़ा काम भी है। कैसा गाड़ी चलाती है यार। तो गाड़ी का फ्यूल अप हो गया, गाड़ी का टायर प्रेशर भी चेक हो गया। अभी सीधा निकलते हैं चितो भाई के पास। आप एक चीज़ नोटिस करिए, अभी एक तो वाइब्रेशन क्रिएट होगा, आपको भी पता चलेगा, ठीक है। ये जो वाइब्रेशन हो रहा है ना, इसी वाइब्रेशन का बात कर रहा था मैं। बहुत प्रॉब्लम दे रहा है भाई ये वाइब्रेशन। इस वाइब्रेशन को आज जैसे भी करके मैं फिक्स करूँगा।
पहुंच गया हूँ जगदा मार्केट। जगदा होके जाऊंगा फिर कोयल नगर, और कोयल नगर में है टिटो भाई का गैरेज, जहाँ पे ये गाड़ी अभी ठीक होगा। और ये थोड़ा सा मार्केट है, जगदा मार्केट। और ये है सीमा बजाज सर्विस। तो अभी मेरा गाड़ी का काम शुरू हो चुका है, और आज का मेरा गाड़ी का काम कर रहे हैं अमित भाई। ठीक है अमित भाई, ये बताओ कि पल्सर 220 में वाइजर में इतना वाइब्रेशन क्यों आता है? फायरिंग गाड़ी है और उसी के लिए थोड़ा साउंड तो रहेगा। मतलब ये जो लोहा वाला सब फेयरिंग है ना, प्लास्टिक के साथ लग लग के वाइब्रेट क्रिएट होता है। तो अभी मेरा टंकी खुल चुका है, अभी ये फेयरिंग खुलेगा, फिर वाइब्रेशन कहाँ से आ रहा है पता चलेगा। ठीक है, तो बने रहिए और देखते रहिए। शुरू हो चुका है मेरा, अभी गाड़ी का फेयरिंग खुलेगा, फिर एक एक नट खुलेगा मेरा, मतलब पूरा फेयरिंग खोल के बाहर निकालूंगा, फिर आगे देखते जाइए सब क्या क्या हो रहा है। फेयरिंग का बोथ साइड का नट जितने भी सब हैं सब खुल रहा है, अभी एक एक नट खुलेगा सब, फिर फेयरिंग को पूरा बाहर निकालेंगे चेचिस से। तो अभी मेरा मीटर कवर खुलेगा, फिर एक एक नट खुलेगा, फिर फेयरिंग को चेसी से बाहर निकालेंगे, फिर जहाँ पे लोहा और प्लास्टिक जुड़ा हुआ है वहाँ पे डबल टैप देके उसको कवर करेंगे, फिर वाइब्रेशन थोड़ा रिड्यूस होगा, उसको चेक करना है। आप देखिए कैसा सब हो रहा है। I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess but I miss you though. यहाँ पे जो फेयरिंग है ना, जो फाइबर और लोहा जुड़ा हुआ है वहाँ पे डबल टैप देके उसको, मतलब वाइब्रेशन कम से कम क्रिएट हो, वैसे डबल टैप देके उसको कवर करेंगे। अभी वाइजर पूरा खुल चुका है। अभी यहाँ पे सब फेयरिंग में ना, सब फेयरिंग में बोले इंडिकेटर लगाएंगे, बोला ये वाला डबल टैप लगेगा इधर। ठीक है, तो वाइब्रेशन इतना नहीं आएगा। यहाँ पे जो फेयरिंग है ना, जो फाइबर और लोहा जुड़ा हुआ है वहाँ पे डबल टैप देके उसको, मतलब वाइब्रेशन कम से कम क्रिएट हो, वैसे डबल टैप देके उसको कवर करेंगे। और हाँ, यहाँ पे जो फेयरिंग और चेसी है
इसमें फाइबर और लोहा पार्ट मतलब लग के वाइब्रेशन क्रिएट होता है। जहाँ पे हम लोग थ्रोटल देते हैं तब ये वाइब्रेशन करता है। अभी यहाँ पे डबल टैप दे के उस वाइब्रेशन को कवर कराना है। अभी मेरा फेयरिंग पे डबल टैप दे के वाइब्रेशन को रिड्यूस करने के लिए सब डबल टैप दे के कवर हो रहा है। और आप भी अगर आपका गाड़ी में भी ऐसे वाइब्रेशन होता है तो आप भी अपना फेयरिंग को पूरा खोल के जो चैसी है सब वहाँ पे डबल टैप दे के रिड्यूस कर सकते हैं। तो देखते रहिए वीडियो। I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm... फेयरिंग के बाद जो वाइजर का निचला वाला हिस्सा है वहाँ पे डबल टैप दे के उसको कवर कर रहा हूँ। फिर जाके थोड़ा सा रिड्यूस होगा, मतलब वाइब्रेशन जैसे कम से कम क्रिएट हो। एक्चुअली मेरा वाइजर का निचले वाले हिस्से से बहुत वाइब्रेशन हो रहा था, सो मैं हर तरफ डबल टैप दे दिया हूँ। और आपका अगर आगे वाला हिस्सा या बीच वाला हिस्सा कि पिछले वाला हिस्सा कि नीचे वाला हिस्सा होगा, उसी हिसाब से आप डबल टैप दे के उसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो अभी मेरा जहाँ जहाँ पे वाइब्रेशन क्रिएट हो रहा था वहाँ पे मैंने डबल टैप दे के कवर कर चुका हूँ। अभी मेरा फिटिंग होगा। फाइनली मेरा काम खत्म। मैं अभी निकल रहा हूँ घर के लिए। तो देखा आपने गाड़ी में कैसे वाइब्रेशन कम होता है। मतलब ये जो अंदर का जो पार्ट्स है ना, 3-4 महीना में एक बार तो आपको खोल के डबल टैप लगाना पड़ेगा जैसे भी करके, नहीं तो वाइब्रेट इतना होगा जैसे ऐसे लगेगा कि एरोप्लेन टेक ऑफ कर रहा है। तो इसलिए इसको मेंटेन करो, ठीक है, तभी वाइब्रेशन रिड्यूस होगा, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि वाइब्रेशन मतलब नहीं देगा, वाइब्रेशन होगा लेकिन थोड़ा कम होगा। राइट नाउ अभी तो इतना वाइब्रेशन नहीं हो रहा है, पहले जैसा होता था, अभी थोड़ा कम हो गया, ठीक है। अभी थोड़ा अच्छा मतलब मस्त लग रहा है चलाने में, स्मूथ फील हो रहा है। एक बार आप देखिए, ठीक है। अभी मतलब साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है, पूरा स्मूथ हो गया अभी। तो आज का वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। बाय बाय, टेक केयर, जय जगन्नाथ।